नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स आज का इस वीडियो में आप देख पा रहे होंगे मेरे पास इस तरह का एक मल्टीमीटर है। तो ये जो मल्टीमीटर है फ्रेंड्स इसमें कंटिन्यू बीप की साउंड आ रहा है इसमें। चलिए मैं आपको एक बार दिखाता हूँ किस तरीके से इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। तो देखिए नॉब को हम इस तरीके से सेट कर दिए हैं। अब ये दोनों प्रोब को आपस में इस तरीके से टच करेंगे और छोड़ देंगे। देखिए ये कंटिन्यू ये बीप कर रहा है देखिए अभी भी, जबकि ये बंद हो जाना चाहिए। देखिए एक बार फिर बंद करते हैं, फिर से चालू करते हैं देखिए, फिर से टच करते हैं। देखिए फिर से ये कंटिन्यू बीप कर रहा है देखिए। तो इस तरीके से इसमें प्रॉब्लम आ रहा है फ्रेंड्स। तो आज का इस वीडियो में इस मल्टीमीटर को हम रिपेयर करने वाले हैं फ्रेंड्स और आपको दिखाने भी वाले हैं। तो बने रहिए फ्रेंड्स मेरे इस वीडियो में और वीडियो को आखिर तक देखिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स ये जो यहाँ पे जो प्रोब है 2 वायर दोनों को हम निकाल देंगे सबसे पहले, ताकि काम करने में आसानी हो जाए। तो देखिए दोनों जो प्रोब है निकाल दिए इस तरीके से साइड में रख देंगे। इसके बाद हम इसमें जो स्क्रू लगे हुए हैं दोनों को हम खोल देंगे। तो चलिए फटाफट से हम दोनों स्क्रू को खोलते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो देखिए मेरा दोनों स्क्रू जो है खुल चुके हैं, देखिए ढक्कन मेरा ओपन हो चुका है मल्टीमीटर। इसके बाद फ्रेंड्स मेरा जो काम होता है, सबसे पहले हमको एक बार आई स्कैन करना होता है पूरे सर्किट को, कि कहीं पे हमारा जो सर्किट है जला हुआ तो नहीं है, कहीं पे ब्लैक पड़ गया है, कहीं पे ट्रैक निकल गया है, कोई कंपोनेंट टूट गया है, ये सब हमें चेक करना होता है। तो आप आसानी से एक बार अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं। तो ऐसा तो कुछ यहाँ पे दिख नहीं रहा फ्रेंड्स कि टूटा है या फिर जला है। तो देखिए इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं एक बार। तो अगर ऐसा कुछ नहीं दिखे तो फिर आपको लास्ट में मल्टीमीटर से चेक करना पड़ेगा। तो यही रिंगर है यही हमारा साउंड निकालता है। तो इसके आस-पास जितने सारे कंपोनेंट यहाँ पे लगे हुए होते हैं मैक्सिमम जो होते हैं रजिस्टर ही होते हैं लगे हुए। तो उन्हें ही हमें चेक करना पड़ता है फ्रेंड्स। तो देखिए आस-पास इसके रजिस्टर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लगे हुए हैं। तो उसको ही हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से। तो चलिए मेरे पास एक दूसरा मल्टीमीटर है, तो उससे हम चेक करने वाले हैं। तो देखिए इस तरीके का एक मल्टीमीटर मेरे पास है, तो इससे ही हम चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर जो है इसको हम सबसे पहले रजिस्टर मोड पे सेट कर लेंगे, इस तरीके से देखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम सेट कर लिए हैं देखिए। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए रजिस्टर एक-एक रजिस्टर सभी रजिस्टर को बारी-बारी से चेक करेंगे। कोई एक ऐसा रजिस्टर होगा अगर खराब होगा तो उसमें कोई रीडिंग नहीं आएगी। देखिए इसमें देखिए रीडिंग आ रहा है, यानी कि ये अ, यानी कि 100 किलो ओम ये रजिस्टर दिखा रहा है, ओके है। इसी तरह हम बारी-बारी सभी रजिस्टर को चेक करेंगे रीडिंग अगर आए तो ओके है, नहीं आए तो रिप्लेस करने की कोशिश करेंगे। देखिए ये भी ओके है रीडिंग, इस पे भी हमें मिल रहा है कुछ रीडिंग, यानी कि ये भी हमारा जो रजिस्टर है ओके है। इसके बाद भी हम चेक कर लेते हैं देखिए अ, इस पे देखिए इस पे भी शायद अच्छी तरीके से इस पे रीडिंग नहीं मिल पा रहा है देखिए। फिर से अच्छे तरीके से चेक करेंगे। देखिए इस पे भी रीडिंग हमें मिल रहा है फ्रेंड्स। उम, कभी आ रहा है लेकिन अच्छे तरीके से शायद मेरा जो प्रोब है नहीं जुड़ पा रहा है। देखिए इस तरीके से इस पे भी रीडिंग हमें देखने को मिल रहा है। तो ये भी रजिस्टर जो है ओके है। इसके बाद हम चेक करते हैं। तो देखिए ये जो रजिस्टर है ये भी ओके है। तो उसके बाद इधर भी एक रजिस्टर है उसको चेक करते हैं देखिए। ये भी मेरा ओके है। इस तरीके से बारी-बारी से सभी रजिस्टर को चेक करेंगे देखिए। यहाँ पे एक और रजिस्टर है देखिए इसको भी चेक कर लेते हैं।
सारे रजिस्टर यहाँ पे ओके ही लग रहे हैं फ्रेंड्स। अ, देखिए यहाँ पे एक साइड में भी रजिस्टर है देखिए यहाँ पे, इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं देखिए। अ, इस पे रीडिंग देखिए, इस पे कोई रीडिंग हमें नहीं मिल रही है देखिए। आप देख पा रहे होंगे कोई रीडिंग इस पे नहीं है, यानी कि ये रजिस्टर मुझे लग रहा है खराब है देखिए। तो ये रजिस्टर खराब है जिसके कारण ही मेरा प्रॉब्लम आ रहा है शायद मल्टीमीटर पे। तो देखिए एक और यहाँ पे देखिए, आप देख पा रहे होंगे, ये रजिस्टर को देखिए। इसमें ही प्रॉब्लम है। इसके बाद एक और रजिस्टर है, इसको भी हम चेक कर लेंगे। देखिए ये तो पूरा खराब लग रहा है। देखिए इसको भी हम एक बार चेक कर लेते हैं, इससे ऊपर थोड़ा है। ये रजिस्टर देखिए, ये भी ओके है। यानी कि यही बस एक रजिस्टर है जो हमें खराब मिला, यानी कि कोई रीडिंग नहीं शो कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये जो रजिस्टर है इसको हम रिप्लेस करेंगे, इसके जगह पे कोई दूसरा रजिस्टर लगाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, जो मेरा खराब रजिस्टर जो है उसको हम रिप्लेस करते हैं, उसके जगह पे कोई दूसरा रजिस्टर लगाते हैं। उसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारा मल्टीमीटर जो है ओके हुआ है या फिर नहीं। तो इस तरीके से इस पे कोई रीडिंग तो नहीं, यहाँ पे वैल्यू नहीं लिखा हुआ है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आप जो रजिस्टर है यहाँ पे 1 किलो ओम से 3 किलो ओम तक का यहाँ पे रजिस्टर आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए, एक मेरे पास इस तरीके का एक रजिस्टर है। एसएमडी रजिस्टर तो नहीं है मेरे पास, तो यही रजिस्टर को हम यहाँ पे लगाएँगे। तो इस पे देखिए, हम आपको चेक करा देते हैं इस पे वैल्यू देखिए। तो ये 2 किलो ओम का ये दिखा रहा है देखिए। तो इसको ही यहाँ पे हम लगाएँगे देखिए। तो चलिए इसको हम यहाँ पे फटाफट से लगा देते हैं यहाँ पे, उसके बाद हम आपको दिखाएँगे। तो सबसे पहले इसको हम निकाल के लगाते हैं रजिस्टर और आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे मेरा रजिस्टर जो है अच्छे तरीके से यहाँ पे लग चुका है। देखिए मैंने लगा दिया है रजिस्टर यहाँ पे दूसरा। इसके बाद फ्रेंड्स, चलिए हम आपको चेक करके दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले जो वायर मैंने यहाँ से निकाल दिया है, अपने-अपने लोकेशन पे लगाते हैं, उसके बाद आपको हम चेक करके दिखाने वाले हैं। तो रेड को बीच पे और जो ब्लैक है उसको नीचे कॉमन में लगा दिए इस तरीके से। अब हम जो कंटिन्यूटी मोड पे सेट कर दिए मल्टीमीटर को। देखिए अब इस तरीके से हम टच करके देखिए, छोड़ देने पे ये बंद हो जा रहा है देखिए बीप की साउंड। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे जो मेरा मल्टीमीटर है ओके हो गया है। अब ये कंटिन्यू बीप की साउंड यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को, और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफ़िकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अब किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।